हाय वेलकम टू एक्जोटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज़ ईशान और मेरे पास ये 6 मंथ ओल्ड मेल बीगल पपी का वीडियो है फ्रॉम अमृतसर पंजाब और ये अच्छी क्वालिटी में है आप लोग देख सकते हैं। एक्टिव पपी है। किसी को चाहिए तो सेल्स नंबर इज़ ऑन स्क्रीन। ये लेकिन अभी पंजाब के बाहर डिलीवरी नहीं होगा। उन पंजाब में कोई लेना चाहते तो सेलर का नंबर दिख रहा है, इसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं पपी का। और पपी का प्राइस भी कम है, बहुत कम है, ऑलमोस्ट 10,000 के आसपास के प्राइस है। तो किसी को लेना है तो सेलर्स नंबर इज़ ऑन स्क्रीन, इसमें कॉल करके आप डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। और अगर अमृतसर से है तो डायरेक्ट जाके विजिट करके पपी देख सकते हैं और ले सकते हैं।